बस बस ये हल्का हल्का ये कर देता हूँ। ये तो बहुत तेज है। ये तो ये ऐसे ही रहने देना बस ऐसे ऐसे सीधे हाथ में हाथ ऐसे कहाँ पकड़ टाइट में जाने लगा ना। ये मुझे पता है सीधे ऊपर देखो ऊपर बस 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 इस साइड है काफी बॉडी स्टिफ हो गई है। हाँ ये सब मेरे हम नहीं और आप सारे सामने से सीधो ये मतलब ये हल्का हल्का ये कर देता हूँ। ये तो बहुत तेज है। ये तो अच्छा खूब बड़े बड़े दर्द से हैं। हाँ